I love you Bharat. Please pick up the phone. सो हेलो दोस्तों, मेरे चैनल का होस्ट हो आपका दोस्त रिंगटोन प्रिंसिपल। तो दोस्तों मैं आपके लिए एक और न्यू रिंगटोन वीडियो लेके आ चुका हूँ। तो उसमें वो कमेंट आता है आई लव यू भारत नाम का रिंगटोन बनाना, तो मैं आई लव यू भारत नाम का रिंगटोन लेके आ चुका होगा। आप फर्स्ट टाइम आए तो अंटक बनाना। दोस्तों अगर आपको भी इस नाम का रिंगटोन चाहिए तो हमें वो कमेंट करके बता देना, या आपका अपनी फैमिली का अपनी जेफ का आपको किसी भी नाम का रिंगटोन चाहिए तो हमें वो कमेंट करके बता देना। मैं आपको उस नाम का रिंगटोन जल्द से बना के दे दूँगा। और दोस्तों उससे पहले मैं आपको ये बता दूँगा, अगर आपको रिंगटोन सेट करने में कोई दिक्कत होती है तो हमें वो कमेंट करके बता देना। मैं आपको बता दूँगा रिंगटोन कैसे सेट कर सकते हो अपने फ़ोन में। अगर आप चैनल में फर्स्ट टाइम आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लो। इससे क्या रहेगा, जब हम आपके नाम की वीडियो डालेंगे तो आपके नाम की नोटिफिकेशन से हो जाएगी। अगर यहाँ आपको कोई दिक्कत हुई तो मैंने डिस्क्रिप्शन में चैनल की लिंक दे रखा है, वहाँ आप जाकर अपने नाम का रिंगटोन इजीली डाउनलोड करके अपने फ़ोन में सेट कर सकते हो। और अभी तक आप मेरे को इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया तो जाकर इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लो। इंस्टाग्राम पे डेली एक्टिव होता है। अगर यहाँ आपको कोई दिक्कत होती है तो आप मेरे को इंस्टाग्राम पे कमेंट मैसेज करना ना भूले। मिलते हैं नई वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय। ख्याल रखो अपना अपनी फैमिली का। दोस्तों आई होप आपको वीडियो पसंद आया। लाइक I love you Bharat. Please pick up the phone. I love you Bharat. Please pick up the phone. I love you Bharat. Please pick up the phone. I love you Bharat.